मज़ा आ गया भाई। ये तो नज़ारा जो है तो लग रहा है किसी मूवी सीन का जो सेट है ये। Alamon, are you okay? Cold. No, No. Why? You like cold? not this like cold. मैं यहाँ वокज़ाल पे हूँ, स्टेशन पे, जिसको वокज़ाल बोलते हैं यहाँ पे, ट्रेन स्टेशन। और क्या करेंसी है? 10,000 10,000 तो मैं जा रहा हूँ यहाँ से काराकल पाकिस्तान ट्रेन से, और कॉफ़ी पी रहा हूँ। अलमान अंदर है स्टेशन पे, वो बैठा हुआ है और मैं जा रहा हूँ इसको सीधे। गजब की ठंडी है, गजब की ठंडी है। ज़्यादा नहीं है ठंडी, कोई ज़्यादा ख़ास नहीं है, लेकिन हाँ है। इतनी ठंडी थी, कॉफ़ी पीने का मन कर रहा था। ये रहा वокज़ाल। स्टेशन को कहते हैं वокज़ाल। यहाँ पे नॉर्मल ट्रेन है, 10 घंटे का सफ़र है। और काराकल पाकिस्तान जो है वो एक दूसरी कंट्री है, उसका अपना एक फ्लैग है, अपना झंडा है, अपना प्रेसिडेंट है, सब कुछ है। लेकिन वो एक तरह से क्या कहेंगे, जैसे जांजीबार है तंजानिया के साथ में, सब कुछ उसका अलग है, तो भी वो एक तरह से कोलैबोरेशन है उनका गवर्नमेंट का आपस में। तो उनके पास सब कुछ होता है, लेकिन वो एक तरीके से वही करेंसी वहाँ इस्तेमाल होती है। और जो वीज़ा मेरा है यहाँ पे उज़्बेकिस्तान का, वही वीज़ा भी वहाँ पे चलता है। और बहुत ही कम, क्या कहेंगे, मतलब कोई जानने वाला नहीं है काराकल पाकिस्तान को, कहीं पे दुनिया में नाम नहीं होता इसका, कोई नहीं जानता है। मैं जब इंडिया में था तभी इस चीज़ के बारे में पढ़ा था, काराकल पाकिस्तान। उसी वक्त सोचा था कि जब मैं आऊँगा यहाँ पर तो ज़रूर काराकल पाकिस्तान जाऊँगा। तो इसके लिए बुखारा आया हूँ, बुखारा से ट्रेन। वैसे आगे जा सकते हैं, और खीवा है, खीवा से भी जा सकते हैं, उंगरेज क्या तो नाम है, उस जगह से भी जा सकते हैं, वहाँ से और पास पड़ता है। लेकिन मेरे पास में इतना टाइम नहीं है कि मैं जाऊँ, फिर खीवा जाऊँगा, फिर खीवा से फिर वहाँ 2 दिन रुकूँ, फिर वहाँ से आगे निकलूँ। इससे अच्छा है मैंने सोचा कि चलो यहीं से सीधा चले चलते हैं। तो काराकल पाकिस्तान की जर्नी शुरू हो रही मेरी। उज़्बेकिस्तान ही है एक तरीके से, थोड़ा सा और रेगिस्तान जैसा है वहाँ पर। देखते हैं कैसी जगह है, अनएक्सप्लोर्ड जगह है, कोई गया नहीं है। यूट्यूब पे मैंने वीडियोस खोजे कि भाई कुछ पता चल जाए वहाँ के बारे में, लेकिन कुछ भी नहीं पता। वहाँ के बारे में किसी को कोई जानकारी ही नहीं है, कोई नहीं जानता उसके बारे में। तो वहाँ जाना है, देखना है, मैं और अलमन दोनों जाएंगे। और ये रहा बुखारा, रशियन में लिखा हुआ है बुखारो वокज़ाल, दिख रहा होगा। ट्रेन का सफ़र 10 घंटे का। मैं बहुत पहले किया था ट्रेन में सफ़र, मैं मॉस्को गया था, उस वक्त मैं गया था मॉस्को से सरातो ट्रेन से गया था, आया था। अब फिर जा रहा हूँ, इसके पहले बुलेट ट्रेन में था, वो तो 1-2 घंटे का सफ़र था बस। बहरहाल ट्रेन का समय हो रहा है, और इस बार हम लोग भाग नहीं रहे। पिछली बार तो भाग रहे थे, दौड़ रहे थे, इस बार भाग दौड़ नहीं रहे, इस बार हम लोग आराम से चल रहे हैं। ठंडी है, हवा ठंडी है बहुत तेज। तो चलता हूँ अब अंदर में वокज़ाल में। अलमन इंतज़ार कर रहा है, फ़ोन भी कर रहा है, कहाँ हो। तो काराकल पाकिस्तान कल सुबह हम लोग पहुँच जाएंगे। रात भर की जर्नी है, रात में 9 बजे की ट्रेन है, सुबह 7 बजे के लगभग हम लोग पहुँच जाएंगे। देखते हैं नुकुस वहाँ की कैपिटल का नाम है नुकुस। तो नुकुस पहुँच के सुबह देखते कितने बजे पहुँचते हैं, रात की सफ़र कैसा होता है।
ये मेरी टिकट है, टिकट पड़ी। कॉफ़ी भी है साथ में, ये भी है। टिकट की मैं फ़ोटो खींच लूँगा अभी, फ़ोटो खींच के डाल देता हूँ। टिकट पड़ी कितने की? $20, ₹1500 की। 1500 की सिर्फ VIP में जगह थी, मतलब जो सबसे टॉप क्लास था उसी में जगह थी, वही भी ₹1500 की टिकट है। स्लीपर है अच्छा बढ़िया। स्टेशन पे ठंडी लग रही है, भयानक। ये है ट्रेन। और हम लोग अब जा रहे हैं ट्रेन पे। Hi Elman. Oh, Who there? 7 button. मैं इससे ट्राई करता रहता हूँ रशियन में बात करने की, और ये मुझे इंग्लिश में जवाब देता रहता है। लेकिन बहुत सारी चीज़ सीख गया हूँ। यार ठंडी है बहुत तेज। सबसे लास्ट वाली वैगन है मेरी। हाँ, can we? Oh. Stand it. Oh, you can? Give me the phone. No, I can. No problem. I seem to have a good experience. This is here. 5 or 6, you can go. Oh, sorry. कौन चल रहा है? हाँ। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I think it's my. No. Leave your Yeah, bag. brother. Sit. Oh. स्पasiba. हाँ, ये रहा अपना Come on, do something. कमरा। We are outside? It's our. Yes. पानी, बैग, सामान बहुत सुंदर है भाई, तो मजा आ गया। तो शीशा लगा हुआ है, देखते रहिए। वाह, It's a luxury. it's look like it feels like some Titanic. We in Titanic. It's great. It's Yeah, great. it's great. It's great. Mirror. Lovely. Where's Jack and Rosa? You know, it's look like very romantic place. Yeah, vintage. Vintage ना? Vintage, yeah. बड़ी गजब की जगह है भाई, अच्छा लग रहा है। बहुत सुंदर केबिन है, बहुत सुंदर। हाँ। Oh, it can be open. Yeah. It's too hot. Yeah, you can open. Is it inside or outside? Yeah, inside. Inside only inside. हम लोग चले अब सामान वामान अपना सेट करें, मजा आ गया। गुड मॉर्निंग। हम लोग कराकल पाकिस्तान को पहुंचे हैं, मैं पहुंच चुका हूँ और बाहर का नज़ारा दिखाता हूँ। क्या ज़बरदस्त नज़ारा है, क्या खूबसूरती है, ये देखिए। वाह, सुबह के 6:30 बज रहे हैं और हम लोग पहुंच चुके हैं। मैं पिछले 1 घंटे से यहीं खड़ा हूँ। गजब की खूबसूरती है, इतना खूबसूरत नज़ारा है, क्या
पास शब्द नहीं, मुझे बहुत अच्छा लगता है देखने में। बता नहीं सकता मैं कैसा फील कर रहा हूँ। मुझे नींद नहीं आ रही थी। सुबह 5 बजे आके कंडक्टर ने जगाया और उसके बाद उसने बोला कि हम लोग पहुँचने वाले हैं घंटे के अंदर में, 1.5 घंटे में। उसके बाद मैं सोया ही नहीं। मुझे इतना अच्छा लग रहा है। देख सकते हैं सिर्फ रेगिस्तान है, डेजर्ट है यहाँ पर और कुछ नहीं है, लेकिन नज़ारा जो है वाह। Where are you from, my friend? I'm from India. India. Oh, I've been to India. From which state? I'm from UP. I don't know. You know that or not? It's I've been to India. Yes, we went to Gujarat, Ahmedabad. Oh, seriously? अरे वाह, ये इंडिया जा चुके हैं। Yeah, I'm from Uttar Pradesh. And you? You are from? I'm from local. Here? From Kungra. From Uzbekistan or Karakalpakstan? Karakalpakstan. You're from Karakalpakstan? Yes, but Oh. I'm now living in Tashkent. ताशकंद। ये साहब नए नुफूस के हैं, अब ताशकंद में रहते हैं और यहाँ पर फिनरल में आए हुए हैं। कोई फिर के आते हैं। नमस्ते। मिल गए, मज़ा आ गया भाई। ये तो नज़ारा जो है तो लग रहा है किसी मूवी सीन का जो सेट है। ये इतना सुंदर कुछ हो भी सकता है। गजब का गुलाबी गुलाबी मौसम हुआ है, गुलाबी पिंक। इट्स टोटल पिंक पिंक। Yeah. Oh wow. Desert. No, it's great. Seriously, it's great. Wow. Yeah. Uttar Pradesh is the same state as Taj Mahal is located, right? Yes. The same state. ताज महल। सब लोग ताज महल जरूर जाते हैं। I like that place. It is beautiful. Very beautiful. It's northern part of India, right? Yeah, northern, middle, like not complete northern, not the complete complete. eastern. It's a middle in It's between. colder than in southern part. Yeah, not colder. Yeah, you can say colder than southern part. Colder than southern part, but it is not a colder part. No, not cold. But Yeah, it is better than southern part. better than Mumbai. Yeah, better than Mumbai and Kolkata is humid too much. भाई फोटो ले लूँ मैं, अपने कैमरे से मन कर रहा है, रहा नहीं जा रहा है। Ready? पहुंच गया। Nukus. Yeah, coming. ठंडी है। Спасибо, Рама. ओह, गजब की ठंडी है। Oh, so cool, man. Oh. गजब का नज़ारा। Everyone's going here. Oh, hey man, just wait. It's cold. Yeah, so cold. Seriously cold. Seriously cold. बहुत ठंडी है। Yep. It's broken. Give it to me. No, I can find my AirPods. इसके पॉट्स नहीं मिल रहे हैं। हम लोग इस बोगी में थे। VIP business class.
Bro, can you take a one photo of me? Come on. Huh? I find my airport. Hey, take my photo, one photo. Yeah. Is a train? With the Oriental Blue Express. Ah, okay. Put it. भयानक ठंडी है, हाथ कट रहे हैं। ग्लास बहुत जरूरी है। Alamon, are you okay? No. Why? You like cold? Not this like. बहुत ठंडी है। Taksi yapalım. Ne yapalım? Ben не Кирпа? Ben uylanırsın adam. Taksi kaçta? Нет, спасибо. Taksi var, bırak taksi. Нет, спасибо. Taksi. Go straight. Ne yapacağız? Avtobüste? बहुत ठंडी है, बड़ी खूबसूरत जगह है भाई, बहुत खूबसूरत। मजा आ गया। नुकुस, हम लोग पहुंच गए नुकुस।